Good morning everyone, how are you today? I hope you will fine. Now from today I will teach you your social science subject, R and O. Okay, so today I will start your first chapter, R and O, class 7 geography portion. Okay, see what is given here. See the first page, open at page number 105. Yes, okay. Now, one activity is given here, natural thing and human made thing. What is given here? Natural thing and human made thing. Okay, so hold your pencil in your hand, children. Hold your pencil in your hand. Yes. Now, first I tell you natural. Natural means it occurs in or surround us in naturally. Okay, it occurs surround us naturally. Okay, so naturally means what? Just plants. Okay, soil, water. Okay, air. है ना? इसको किसी ने बनाया है कि it is a God gift. That is a natural thing. Okay, understood? Air we feel, water. Okay, we drink. Okay, and soil, zameen jo hoti hai na, these are all natural things. And human made things, what? Which we made ourselves, jo humne banayi hai. Okay, jo humne banayi hai, that is human made things. So hold your pencil, just write down here example. Okay, natural thing mein aap kya likhoge first? Soil. Okay, water. Okay, air. Okay, how many columns are given? Yes, 4 columns are given. So next will natural plants. Yes, plants. Okay, so these are all natural things which are made by God or which can occur here in this world. बोला जाएगा कि खुद ही develop हो जाते हैं. Okay, that is natural thing. Now human made thing. Human made thing means which we made, which are made by human, which are made by man. Okay, so what they are thing, just see around yourself, है ना? आपके आसपास देखो, है ना? कि आपके आसपास कौन सी चीज है? It is a human made thing. जैसे ये school building है, that is also an example of human made, है ना? Second is table, chair, desk, whatever you like. You hold your pencil and write down yourself. Okay, बस some example आया था written here in this blackboard. So human made thing, this is blackboard, it is made by human. Blackboard. Okay, blackboard, desk, table, है ना? Table, chair, whatever you like. Okay, next is building. Okay, building means school building बोलो, okay, hospital building बोलो, cinema hall बोलो, है ना? Roads, street lights. Okay, these are all come in human made thing, है ना? Buildings are right here. Now you can understand what these two things are there, natural, which are made occurring in this world, naturally in this world. Okay, natural things. And another is human made thing. Human made thing means what? It is made by human. Okay, understood? Are you clear, children? So write down in your book. Okay, take a screenshot if you want. Okay, or write down yourself. It is very easy. Okay, now see the first line of this chapter. See the first para. Okay, the word environment come from the French word environner, that means to surround. Surround means environment, means surround. Whatever the things come in surround us, है ना? हमारे आसपास जितनी भी चीजें दिख रही है, around us, okay, or surround, okay, these are all comes in environment. Okay, therefore environment means everything. इसलिए environment को क्या कहा जाता है? Everything. It's come all natural or man made. All the things are, these all are comes in environment. Okay, ये सारी चीजें हमारे environment का एक part है.
अंडरस्टूड चिल्ड्रन? नाउ लुक एट इन योर बुक पेज 105. कीप योर फिंगर इन योर हैंड. ऑलवेज कीप योर बुक इन फ्रंट ऑफ यू. व्हेनेवर आई टीच एनी चैप्टर यू हैव टू ओपन योर बुक एंड होल्ड योर पेंसिल इन योर हैंड चिल्ड्रन. ओके. नाउ देयरफॉर एनवायरमेंट मींस एवरीथिंग सच एज ह्यूमन बीइंग. ओके. ह्यूमन बीइंग मींस अस. वी ऑल्सो आर पार्ट ऑफ एन एनवायरमेंट. एनिमल इज एन ऑल्सो अ पार्ट ऑफ एनवायरमेंट. प्लांट ऑल्सो, इंसेक्ट्स ऑल्सो, माइक्रोब्स ऑल्सो, ऑल द थिंग्स, एयर ऑल्सो, वॉटर ऑल्सो, ऑल द थिंग्स आर कम इन आर एनवायरमेंट. ओके. सो प्लांट एनिमल ऑल्सो प्लांट एज यू ऑल नो. झाड़ों को कहा जाता है ना. पेड़ पौधों को झाड़ों को, है ना. एनिमल्स मेनी टाइप्स ऑफ एनिमल यू ऑलरेडी सीन. एनिमल्स लैंड वॉटर एंड एयर विच सराउंड अस, जो हमारे आस पास है. अवर एनवायरमेंट कैन बी क्लासिफाइड इन टू कैटेगरीज, दैट इज नेचुरल एंड ह्यूमन. यू ऑलरेडी आई ऑलरेडी टोल्ड यू दैट वॉट इज नेचुरल एंड वॉट इज ह्यूमन मेड. नेचुरली इट ऑफर नेचुरली क्लियर इन दिस वॉल, है ना. एंड ह्यूमन मेड मीन्स इट इज मेड बाय ह्यूमन. क्लियर चिल्ड्रन दिस पार्ट. वॉट इज एनवायरमेंट. एनवायरमेंट मतलब जो वो चीज़ें जो आस पास हैं, आस पास हमारे जितनी भी चीज़ें हैं, दैट इज द पार्ट ऑफ आवर एनवायरमेंट. अंडरस्टूड वॉट इज द मीनिंग ऑफ एनवायरमेंट चिल्ड्रन? नाउ टर्न द पेज. नाउ आवर नेक्स्ट टॉपिक इज नेचुरल एनवायरमेंट. वॉट इज आवर नेक्स्ट टॉपिक इज नेचुरल एनवायरमेंट. एनवायरमेंट नाउ वॉट इज नेचुरल एनवायरमेंट? सी आई जस्ट रीड आउट दिस पैरा. नेचुरल एनवायरमेंट कंप्राइजेस फिजिकल एंड बायोलॉजिकल एनिमल. कंप्राइजेस मीन्स दो टाइप के नेचुरल फिजिकल एंड बायोलॉजिकल एनवायरमेंट. अंडरस्टूड चिल्ड्रन? फिजिकल एंड बायोलॉजिकल. फिजिकल एंड बायोलॉजिकल. ओके. नाउ व्हाट यू कैन से फिजिकल में क्या आएगा? इट इज नॉन लिविंग थिंग. फिजिकल में क्या आएगा? नॉन लिविंग थिंग और अबायोटिक. फिजिकल में देखो, फिजिकल को हम और क्या बोल सकते, यहाँ फिजिकल में क्या पार्ट आता है? फिजिकल में आता है नॉन लिविंग थिंग्स और आई कैन से दैट नॉन लिविंग थिंग्स और आई कैन से दैट अबायोटिक कॉम्पोनेंट. एंड इन बायोलॉजिकल क्या पार्ट आता है? इसमें लिविंग थिंग, हियर नॉन लिविंग थिंग एंड हियर इज लिविंग थिंग. बायोटिक और वी कैन से दैट बायोटिक कॉम्पोनेंट्स. नाउ आई एक्सप्लेन यू दिस डायग्राम. नेचुरल एनवायरनमेंट के दो पार्ट्स होते हैं, फिजिकल एंड बायोलॉजिकल. व्हाट इज फिजिकल? इट इज नॉन लिविंग थिंग. नॉन लिविंग थिंग को अदर लैंग्वेज में हम क्या बोलेंगे? अबायोटिक कॉम्पोनेंट. ना आप क्लास 4 से पढ़ते आ रहे चिल्ड्रन की लिविंग थिंग और नॉन लिविंग थिंग क्या होती है. नॉन लिविंग थिंग एज यू ऑलरेडी नो, नॉन लिविंग थिंग किसको कहा जाता है? जो चल नहीं सकते, जो ब्रीथ नहीं कर सकते, है ना, जो ग्रोथ नहीं हो सकते, दैट इज द नॉन लिविंग थिंग. तो व्हाट आर द एग्जांपल हियर? आई हैव राइट हियर सॉइल, वाटर. ओके, लाइक दिस, है ना. एंड बायोलॉजिकल लिविंग थिंग आता है. लिविंग थिंग जो चलते फिरते हैं, ब्रीथ करते हैं, है ना, उनको क्या बोला जाता है? बायोटिक कॉम्पोनेंट. सी व्हाट इज द डिफरेंस हियर? अबायोटिक का फर्क है, ठीक है. अबायोटिक कॉम्पोनेंट एंड बायोटिक कॉम्पोनेंट. आई अंडरस्टूड नॉन लिविंग थिंग द अदर लैंग्वेज वी कैन से अबायोटिक कॉम्पोनेंट. लिविंग थिंग इन अदर लैंग्वेज वी कैन से बायोटिक कॉम्पोनेंट. एंड व्हाट इज द एग्जांपल ऑफ अबायोटिक कॉम्पोनेंट? सॉइल, वाटर, है ना, एयर. इट इज अ नॉन लिविंग थिंग. ओके. एंड लिविंग थिंग में आप क्या लिखोगे? प्लांट्स, एनिमल्स एंड माइक्रोबियल. इट इज गिवन इन योर बुक.
Now let's read out this para again. See, natural environment comprises physical and biological. Physical and biological. See, natural environment comprises physical and biological. These are the two parts of the earth. Physical environments include non-living things. See, physical environment को क्या बोला जाता है? इसमें क्या आते हैं? Physical में non-living things आते हैं. और abiotic component. इसको other language में हम क्या बोल सकते हैं? Abiotic components. Okay? And what was the example of this? Land, air and water. Soil. Soil land ही बोलेंगे ना? Soil, water and air. You can write it here. Soil की जगह आप land भी लिख सकते हैं. That is also correct. Land, water, air. Now, biological. So next part is biological. जिसको कहा जाता है living things. और living things को अदर लैंग्वेज में हम क्या बोलेंगे? Biotic component. Example आएगा plant, animals and microbial. Okay? Microbial organism. Are you understood this para? कि natural environment को दो parts में divide किया गया है. Non-living thing और living thing. And these are the example. You can memorize this. अबायोटिक और बायोटिक में कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है? अ आता है तो नॉन लिविंग होता है. ये एग्जांपल आप याद करोगे, इसमें अ आता नहीं है, उसमें लिविंग थिंग होता है. अंडरस्टूड? नाउ आई कैन एक्सप्लेन यू द नेक्स्ट टॉपिक. दे टुगेदर मेक अप द फॉलोइंग फोर डोमेन और रिलीव ऑफ द अर्थ. फोर डोमेन है ना. और नेक्स्ट टॉपिक इज फोर डोमेन. नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस टॉपिक इज फोर डोमेन. व्हाट आर दे? सी डोमेन्स, इसी का एक पार्ट है डोमेन्स ऑफ द डोमेन्स. इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट चिल्ड्रन. व्हाट आर दे? लिथोस्फियर. लिथोस्फियर इट इज रिलेटेड टू लैंड. हाइड्रोस्फियर. हाइड्रोस्फियर रिलेटेड टू वाटर. सी एटमॉस्फियर related to air or gases, okay? And the last is biosphere. Last is biosphere, okay? Now lithosphere. है तो land से related है, means land जो जमीन होती है ना. Big part of an continent also comes in lithosphere, है ना. land का part ही तो हम continent बोलते हैं ना. continent आपने सुना होगा, Asia, Africa और these things. lithosphere. तो लिथोस्फीयर पार्ट ऑफ लैंड को हम लिथोस्फीयर कहते हैं. लिथोस्फीयर इज अ पार्ट ऑफ लैंड. सेकेंड इज हाइड्रोस्फीयर. इट इज रिलेटेड टू वाटर. ओशन ऑल्सो कम सी रिवर लेक स्ट्रीम है ना. ये सारी जो पानी के सोर्सेस होते हैं ये किस में आते हैं? हाइड्रोस्फीयर में. ओके, आपको पूछा जाएगा सोर्सेस ऑफ हाइड्रोस्फीयर का. ओशन, सी, वाटर, लेक, ऑल दिस थिंग आप इसमें लिख सकते हैं. थर्ड इज एटमोसफियर. एटमोसफियर में क्या आती है? जगह एयर. एयर कंटेन मेनी टाइप्स ऑफ गैसेस एज यू ऑल नो. नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, हीलियम, हाइड्रोजन एंड मेनी. ओके, तो एटमोसफियर मीन्स रिलेटेड टू एयर है ना. एयर मतलब यू व्हेन एवर यू स्पीक है ना. यू आर लिसनिंग मी. यू आर सिटिंग इन रूम है ना. यू फील एयर है ना. वो एयर है. इट इज अ मिक्सर ऑफ मेनी गैसेस. मोस्टली नाइट्रोजन कंटेंट है ना. सबसे ज्यादा गैस कौन सी होती है हमारे एटमॉस्फेयर में? नाइट्रोजन. आपको पूछा जा सकता है एमसीक्यूज है ना कि सबसे ज्यादा गैस अवेलेबल एटमॉस्फेयर में कौन सी है. सबसे ज्यादा परसेंटेज ऑफ गैस किसका है? यू कैन राइट इट एटमॉस्फेयर. इट कम्स इन एटमॉस्फेयर. ओके, नाउ बायोस्फीयर. ये तीनों का पार्ट होता है बायोस्फीयर. तीनों का मिक्सचर और कम्स इन बायोस्फीयर. लैंड भी आ जाता है, वाटर भी आ जाता है, एयर भी आ जाता है. दैट ऑल कम्स इन बायोस्फीयर. ओके, जिसमें हम सर्वाइव करते हैं, वी आर लिविंग. ओके, दिस आर ऑल कम्स इन बायोस्फीयर. आर यू अंडरस्टूड दिस? थ्री फोर. लिथोस्फीयर रिलेटेड टू लैंड, जिस पर हम खड़े हैं, हमारी बिल्डिंग खड़ी है, हमारा घर खड़ा है. ओके, हाइड्रोस्फीयर रिलेटेड टू वाटर विच वी ड्रिंक. ओके, एंड एटमोस्फियर वी फील एयर रिलेटेड टू गैसेस और एयर. ओके, एंड बायोस्फीयर दिस आर ऑल कम इन बायोस्फीयर मीन्स ऑल द मिक्सचर ऑफ दिस थ्री आर कम्स इन दिस बायोस्फीयर. आर यू अंडरस्टूड दिस चिल्ड्रन? नेचुरल एनवायरनमेंट आपको समझ में आया है ना. डोमेन समझ में.
बायोस्फीयर. ओके नाउ अपटिल नाउ एंड फॉर दिस पीरियड टुडे. ओके अब मैं एंड करती हूँ. नेक्स्ट क्लास में आपको लिथोस्फीयर एक्सप्लेन करूँगी डीपली. ओके नाउ जब तक के लिए गुड बाय. बाय बाय चिल्ड्रन. हैव अ गुड डे. टेक केयर. बाय.